बढ़िया चीज़ क्या है पता है? जीरो नेटवर्क, नो नेटवर्क एट ऑल। ना वाईफाई है ना मोबाइल सिग्नल है, कुछ नहीं है। वाईफाई इधर ही है, वाईफाई नहीं है लेकिन वाईफाई इधर। चलो चीयर्स चीयर्स चीयर्स। नमस्ते नमस्कार जय जगन्नाथ। मैं श्रीकांत मानी आयुष्मान आपको स्वागत करते हैं लाइव टू एक्सप्लोर में। हम इधर अलग अलग लैंडस्केप में कैंपिंग कर रहे हैं। जंगल में कैंपिंग किए, लेक के साइड पे कैंपिंग किए, बीच साइड में कैंपिंग किए, पूरा अलग अलग जगह, डेजर्ट में भी कैंपिंग किए। और अभी आए हैं पूरा ऐसा जो बुग्याल रहता है, मेडोस रहता है, वैसा कुछ लैंडस्केप है। पूरा बहुत ही सुंदर जगह पे हम आज कैंपिंग करेंगे, रात भर रुकेंगे। वेदर बहुत बढ़िया है, काफ़ी दिन से बारिश हो रहा था। अभी 2 दिन के लिए सिर्फ वेदर खुला है, सनी है और हम आगे कैंपिंग करने के लिए। क्या सुंदर ड्राइव रहा। अभी पहुंच गए स्टेट पार्क में। चिनो हिल स्टेट पार्क है और इधर एक कैंप साइट है, तो वही कैंप साइट में पहुंचने वाले 10 मिनट में पहुंच जाएंगे। ऐसा लग रहा है कि एकदम यूनिक एक्सपीरियंस रहेगा ये वाला कैंपिंग भी। ऐसे ही अलग अलग जगह पे समय बिताना ना बहुत मज़ा आता है। नेचर का जो बोलते हैं ना, अलग अलग कंपोनेंट, अलग अलग ब्यूटी दिखता है। ओके ओके, थैंक यू। Oh, got it. Thank you. No fires with wood or charcoal in the campground. Okay, got it. Okay. We don't have here. Butane is allowed, right? Butane. Butane is allowed for cooking and propane fire rings are allowed as well. Okay, thank you. There you go. Thank you. All right, guys. Somebody be up there about 4:45, 5 o'clock. Check on you, make sure everything's okay. And then Sure, we'll be back sure. in the morning to make sure we go over here and get each other. Sure, thank you. All right. पहुंच गए हमारा कैंप साइट पे और बारिश हुआ था, कंटिन्यूसली बारिश हो रहा था, तो थोड़ा ऐसा वेट है ये जगह। इसीलिए हमने जो गाड़ी वाला पार्किंग वाला जो जगह है ना, तार वाला, टेंट लगा लेंगे इधर टेंट वाला लगा देंगे क्योंकि ये साफ है ये जगह। बाय द वे, जगह कैसा लगा? जबरदस्त। जितने भी हम कैंप साइट गए, ये बहुत ही अच्छा लग रहा है। तुझे क्या लग रहा है? पूरा ग्रास का मेडोस ही है, पूरा पहाड़ ग्रीन है। पूरा अलग सा है, ग्रीन पूरा का अलग सा। पूरा चादर छाया मेडोस हुआ है। पूरा मेडोसी। इसका नाम है क्या? रोलिंग रैंच करके है, रोलिंग रैंच कैंप ग्राउंड, चिनो हिल स्टेट पार्क। ऑब्वियसली रोलिंग रैंच है ना, सच में रोलिंग रैंच ही है। हर जगह ऐसा है, पूरा वेव जैसा माउंटेन विद ग्रीन कलर। बहुत ही बढ़िया, बहुत जल्दी पहुंच गए हम। हाँ, लोग भी इधर कैंपिंग कर रहे हैं। इधर तो सारे के सारे फुल था, एक ही हाँ। कैंप साइट खाली था जब हम देखे, वो भी लगभग 20-25 दिन पहले हम बुक किए थे, नहीं तो ये मिलता नहीं है ऐसा सब कैंप साइट। हमारा शुरुआत करेंगे, टेंट लगाएंगे और क्या। रेस्टरूम भी इधर फ्लश वाला रेस्टरूम है, थोड़ा क्लीन है और हमारे सामने ही है, नज़दीक है रेस्टरूम। दिख रहा है, ये वाला रेस्टरूम है। और इधर ऐसा टेंट ना, हम जितना भी टेंट पहले यूज़ किए हैं, कोई भी पॉपअप वाला टेंट रहेगा ना, वो बहुत ही आसान रहता है लगाने के लिए, सेटअप करने के लिए, क्योंकि उसका 3-4 क्लिक में हो जाता है। चारों साइड आप क्लिक करो, फिर वो छाते जैसा खुल जाता है। 1 मिनट में पूरा टेंट ओपन हो जाता है। नहीं तो बाकी जितना सारा टेंट रहता है ना, उसको लगाना ये करना थोड़ा मुश्किल होता है। तो इसीलिए हम ये पॉपअप वाला टेंट लेके आए थे, और थोड़ा बड़ा है ताकि अंदर थोड़ा अच्छा स्पेस मिल सके। बेड हम डालने के बाद भी अंदर काफ़ी स्पेस रहता है, ताकि उधर जो बोलते हैं ना, इवनिंग के टाइम पे हम बैठ सके, थोड़ा बहुत ऐसा एक्स्ट्रा स्पेस रहता है, तो थोड़ा कैंपिंग का मज़ा और जो होता है ना, डबल हो जाता है। बाय द वे, आयुष्मान का एग्ज़ाम शुरू हो रहा है नेक्स्ट वीक से, तो वीडियो अभी लेट हो जाएगा। एक मंडे से शुरू हो रहा है। ये मंडे से, मतलब अभी वीकेंड, नेक्स्ट मंडे से, कमिंग मंडे से। 1 महीना है ना, 1 महीना तक एग्जाम है, लगभग 1 महीना, 28 तक। 28 मार्च तक है, तो उसके बाद ही हम कुछ प्लान कर सकते हैं। तो ऑब्वियसली हमारा जो वीडियो है अभी लेट हो जाएगा। हो सकता है 1 महीने के बाद आए नेक्स्ट वाला, नहीं तो बीच में अगर ऐसा कुछ हुआ तो दिखाएंगे आपको। टाइम तो नहीं मिलेगा पक्का। हम बेडशीट भूल गए तो थोड़ा जुगाड़ करना पड़ा।
ये भी अच्छे लग रहे हैं कुछ। हाँ नहीं नहीं अच्छा ए देख चलेगा, बाद में रात को ये कर देंगे, कोजी सा हो गया पूरा मैचिंग मैचिंग। इधर बाहर का अभी जो टेम्परेचर है ना 30 डिग्री के आसपास है, और रात का टेम्परेचर बता रहा है 5 डिग्री। 5 डिग्री तक नीचे जाएगा। ऑब्वियसली हमारा तो सारे सेटअप होता है, आपको पता है, टेंट हीटर ये सब है, तो कोई टेंशन नहीं है। और हम चेक करके आए हैं, इधर सब कुछ अलाउड है। कोई कोई जगह पे ऐसा होता है कि यू कैन नॉट इवन यूज़ प्रोपेन हीटर्स, प्रोपेन स्टोव, ये सब भी यूज़ करना अलाउ नहीं रहता है, फायर डेंजर वार्निंग ज़्यादा रहता है। तो अच्छा है हमको ये वाला सीमेंट वाला एरिया मिल गया, तो ज़्यादा गंदगी भी नहीं होगा अंदर बाहर होने में। और इधर जैसे ही निकले फ्रंट में पूरा हमारा हाँ फ्रंट में निकलेंगे, ये जगह है, सेट हो जाएगा, किचन सेटअप हो जाएगा। और इधर फायर पिट इधर ही लगा देंगे ना रात को, क्योंकि इधर इवनिंग बैठने के लिए हो जाएगा। अभी चेयर डालेंगे, इधर 2 इधर 1 हो जाएगा परफेक्ट। और जैसे ही इधर सनसेट होता है टेम्परेचर तो डाउन हो ही जाता है। आपने तो देखा बर्फ़ है अभी भी पहाड़ों में, आने के टाइम पे दिख रहा था, तो ठंडा तो है ही। इवनिंग जैसे ही हो जाता है, सनसेट हो जाता है, टेम्परेचर ड्रॉप हो जाता है। वैसे हम सुबह जल्दी खा लिए हैं, खिचड़ी बना लिए थे, और भूख अभी लगेगा, तो ये सब सेटअप करने के बाद बनाएंगे थोड़ा, क्या बोलते हो? हाँ। अभी तो 1:20 ही हुआ, 2-2:30 बजने दो। हाँ भूख लग रहा है आयुष्मान? ओ आयुष्मान तो उल्टी गाड़ी में, उसका तो रहता है मोशन सिकनेस। तो उसको भूख लग रहा है, ठीक है बना लेंगे, हो तो गया सेटअप ना। हीटर अभी नीचे रख देता हूँ। अच्छा है पेड़ है, छाँव मिल गया, नहीं तो धूप में अगर टेंट डालते तो हीटर बन जाता है ये टेंट पूरा। ऐसा नहीं है तो चटपटा कुछ तो, पिज़्ज़ा पार्टी, पोटैटो चिप्स, थोड़ा बहुत स्नैक्स ले ले, तेरा भूख को इमीडिएटली बंद करने के लिए। वाह दिखता तो बहुत बढ़िया है। पिज़्ज़ा पार्टी, पिज़्ज़ा पार्टी, ये देखो पिज़्ज़ा पार्टी लो। पिज़्ज़ा फ्लेवर का अच्छा है यार, मस्त है। बढ़िया चीज़ क्या है पता है? 0 नेटवर्क, नो नेटवर्क एट ऑल, ना वाईफाई है ना मोबाइल सिग्नल है, कुछ नहीं है, सिर्फ हमें इधर आएगा। वाईफाई इधर ही है, वाईफाई नहीं है लेकिन वाईफाई इधर पूरा, लेकिन कनेक्शन है, चांद तारे सितारे, यही कनेक्शन इम्पोर्टेंट है। बाकी मोबाइल सिग्नल किसको चाहिए? करना भी क्या है, सिर्फ गाना नहीं आएगा रात को थोड़ा, ठीक है बस फाइन। आप हो ना गाना गाने के लिए, हमको गाना गाना नहीं आता। और क्या करना आता है? डांस करना है। वो भी नहीं आता। सिर्फ जंगल में जाकर कैंपिंग करना है। हाँ वो सबसे बढ़िया आता है। हम एक्चुअली इंडिया में है नहीं तो और बहुत सारा सामान लेके आ जाते, ऑलरेडी जो खरीदे हुए हैं वो लेके नहीं जा सकते, तो और ज़्यादा इधर खरीदने का मतलब नहीं है। जब इंडिया जाएंगे ना बहुत कुछ लेके आएंगे, बहुत कुछ करेंगे। ये अभी जितना है उसमें भगवान का आशीर्वाद चाहिए और आप लोगों का प्यार चाहिए, वो हो जाएगा। फिर इंडिया जाके बहुत कुछ अलग अलग टाइप का जुगाड़ करेंगे, कैंपिंग वैम्पिंग सब। टेंट भी चेंज करते रहेंगे, ये वाला एक टेंट मज़ा नहीं आएगा, अलग अलग एक्सपेरिमेंट करेंगे। आज हम बनाएंगे थोड़ा सा स्नैक्स, अभी हम बनाएंगे तो मशरूम टाको बनाएंगे तो इंडियन स्टाइल में, थोड़ा सा हाइब्रिड बनाएंगे हमारा टेस्ट के हिसाब से। वैसे ये टाको सिर्फ नहीं है, टाको कैसेडिया का कॉम्बिनेशन है, क्योंकि चीज़ वीज़ उसमें डालेंगे, टाको का सारे चीज़ डालेंगे, फिर उसको थोड़ा तावे में ये करेंगे, फ्राई करेंगे। तो जो बोलते हैं ना थोड़ा सा हमारा स्टाइल का बनाएंगे, मज़ा आता है वो। फिर घूमने जाएंगे, आपको दिखाएंगे जगह कौन सा जगह पे है, थोड़ा होगा तो एरियल व्यू लेंगे, देखते हैं क्या होता है। पहले खाना बना लेते हैं फटाफट।
अभी सारे टॉटियास रेडी हो गया, हमारा देसी रोटी टॉटियास, आयुष्मान टॉटियास। हाँ, अभी बन रहा है अभी उसको ड्रेसिंग करेंगे। टाकोस। फिर इसलिए ना कैसेडिया को कैसा होता है ना, वो फिर से सेकते हैं। हाँ कैसेडिया, टाको को नहीं करते हैं, तो हमारा दोनों हाइब्रिड है। वैसे नाम कुछ भी दो यार, क्या फ़र्क पड़ता है खाने में हमारा। टेस्ट लगेगा। हाँ बस हम ऐसा इनोवेट करते रहते हैं, बाकी नाम का क्या रखा है। तो हम कैसेडिया नहीं टाको करके ही खा लेंगे, क्योंकि इसको ना सेकना फिर कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। ऐसे ही खा लेते, जनरल टाको ऐसे ही खाते हैं, थोड़ा सेकने से हो सकता है, बट क्यों, समय हो रहा है, हमको जाना है घूमने फिरने। हाँ जाएंगे ना, रोलिंग रैंच देखने के लिए जाएंगे। ये जो पहाड़ दूर से देख रहे हैं, थोड़ा नज़दीक देखेंगे और क्या। बीच वाला मेरा, मिर्ची वाला मेरा है। इधर आ जा आयुष्मान। ओहो नहीं तो बीच में आ जा। चलो तेरा, मेरा बीच वाला ना, ये ले लो तुम्हारा। इधर ही भाई साहब ये तुम्हारा, माँ बेटे का बिना मिर्ची वाला, हमारा मिर्ची वाला, ये सब उड़ जाता है। हवा तेज है ना इसलिए। वाह शाह। रात को आयुष्मान का फेवरेट बनेगा पनीर। ये भी उसको अच्छा लग रहा है। करेक्ट। नहीं अच्छा लगता है, क्योंकि थोड़ा स्वीट, सावर, क्रंची, सब कुछ है। सॉफ्ट, सब मिक्स होता है ना, जब मज़ा आता है। जनरली कॉर्न टॉर्टियास यूज़ होता है इधर टाकोस में, हमारा वो देसी रोटी है देखा जाए तो, फुल्का। हमारा मल्टीग्रेन मशरूम टाको बन गया। तो पेट पूजा थोड़ा थोड़ा हो गया, घूमने निकले। कैसा पूरा ग्रीनरी है हर जगह, बहुत ही ब्यूटीफुल जगह है। वैसे स्प्रिंग का शुरुआत हो चुका है, तो ये जगह पे ना बहुत सारा ऐसा वाइल्ड फ्लावर्स दिखेंगे। हाँ, बहुत बढ़िया लग रहा है। तेज़ धूप है, लेकिन ठंडी हवा की वजह से ठंडी हवा चल रहा है ना, इसलिए मालूम नहीं पड़ रहा है। ये सारे के सारे लोग 5 बजे के बाद सब निकल जाएंगे, क्योंकि जिसके मतलब ये गेट है ना 5 बजे बंद हो जाता है। जिसके पास कैंप साइट का जो परमिट है, मतलब कैंप साइट जिसने बुक किया है 20 या 22 कैंप साइट से इधर, तो उतना लोग ही रहेंगे, बाकी लोग सब चले जाएंगे, पूरा जगह सुनसान हो जाएगा। सुपर, ऐसा पूरा मेडोज के बीच रोड जा रहा है, क्या मज़ेदार, सही है।
हमको कायोटी दिखाई, ये देखो दिख रहा है क्या? पता नहीं स्क्रीन में कितना आ रहा होगा, छोटा सा उधर है। DSLR नहीं है ना, नहीं तो मस्त आता। बैक टू द कैंप साइट और हमारा प्रिपरेशन शुरू हो गया डिनर बनाने के लिए। एज यूजुअल आयुष्मान सपोर्ट कर रहा है, प्याज काट रहा है और हम ना चिल्ली गार्लिक सॉस में बनाएंगे आज पनीर। ये बॉईल कर देंगे, ठंडा होने के बाद इसको ग्राइंड करके इसका पेस्ट में बनाएंगे। ब्यूटीफुल सनसेट होने को है और बढ़िया लग रहा है। ये सॉस जब हम डालते हैं ना पनीर में, तो पनीर पूरा चटपटा सा लगता है। भाई साहब क्या खुशबू है, और ग्रेवी देखो यार, लाल लाल बनता है। चिल्ली गार्लिक सॉस में बनाते हैं ना, खास करके कश्मीरी चिली डाला है हमने, तो इसलिए कलर देखो। ये पनीर वाला चटनी, सॉरी मोमो वाला चटनी। हाँ, मोमो वाला चटनी में बनाया ऐसा ये कर सकते हो। सिर्फ चिली सॉरी कश्मीरी चिली हमने यूज़ किया कि नहीं तो तीखा हो जाएगा। ऑलमोस्ट रेडी। 10 मिनट ये करते हैं, सॉफ्ट हो जाएगा पनीर और थोड़ा, फिर डन। रोटी तो है ही हमारे पास, पिटा ब्रेड। भाई साहब ये लगाने के बाद ही मजा आया। आयुष्मान बीच की वजह से ना बहुत ज्यादा ठंड। हाँ काफ़ी ठंड है ना, मतलब मानो 28, अभी तो 13 डिग्री था टेंट के अंदर, तो बाहर 10 डिग्री 8 डिग्री और जाएगा। वेदर हाँ, वेदर रिपोर्ट के हिसाब से तो 5 डिग्री तक जाएगा, इसलिए काफ़ी ठंडा है क्योंकि हवा चल रहा है। और हमारा प्रोपेन फायर पिट चालू हो गया, ये तो अलाउड है। ये बीच में रखना से ना बेटर रहेगा, इसको ना डायरेक्ट ये नहीं चाहिए। हम ना आलू भी इसको रही जा भाई रही जा हाँ, थोड़ा स्लो कर देते ना। हाँ ये बराबर है, आराम से बैठेंगे, अभी टेंशन नहीं है। हुआ टाइम 6:30। वैसे तो हमारा डिनर तो प्रिपरेशन हाँ सब कुछ हो गया। अभी लाइट भी ऑन नहीं किया हमने, लाइट ऑन करेंगे, बैठेंगे आराम से बैठेंगे, कोई टेंशन नहीं है। ऐसा जगह पे ना तारे तो एकदम बहुत बढ़िया चमकते हैं, इतना सारे दिखते हैं रात को, जो कि सिटी में नहीं दिखता है। वैसे भी हम ज़्यादा से ज़्यादा कैंपिंग फुल मून डे के आसपास और फुल मून डे में ही किए ज़्यादा से ज़्यादा। आज तो ज़्यादा तारा दिखेंगे। चलो चीयर्स चीयर्स चीयर्स। हेल्थ एंड हैप्पीनेस। हेल्थ एंड हैप्पीनेस। ये लोग रियल मैंगो जूस पी रहे हैं। रियल 100% लिखा है, पता नहीं क्या है। मैंगो जूस 100%। वैसे मैंगो का सीजन शुरू हो गया ना, ये होगा। अभी हमारा मम्मी पापा से बात कर रहे थे ना, वो आया है मैंगो का फूल बौड़ो। क्या बोलते हैं? एक बार सभी ने कमेंट किए थे, वो हिंदी में क्या बोलते? हाँ ना, हम भूल गए मैंगो का फूल को क्या बोलते हैं ना। हमारा उड़ीसा में तो बौड़ो बोलते हैं। फिलहाल पोटैटो को देखते हैं क्या हाल है इसका। आलू फाइनली हो गया।
इसका जो जल गया ना, इसको निकाल रहे हैं। उसका छिलका निकाल रहे हैं। हाँ, स्किन निकाल रहे हैं। ये देखो यार, क्या मस्त लग रहा है। उसको नमक मिर्ची नींबू लगा के खा लेंगे। ये एक हो गया हमारा और एक साइड डिश। ये देखो, ये देखो, पक गया। वाह हा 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 हा, क्या मजेदार है। ये तो गोल्डन पोटैटो। वाह वाह, क्या लग रहा है भाई साहब। इसमें नमक, क्या करेंगे इसको? नमक, नींबू, थोड़ा सा चाट मसाला और मिर्ची। वाह, आयुष्मान कायोटी देखा ना? तुझे लेके जाएगा देख के। मुझे नहीं लेके जाएगा, क्यों? छोटे छोटे बच्चों को। अच्छा, मैं थोड़ा बड़ा हो गया हूँ। तो फाइट कर सकता है तू कायोटी के साथ? ऐसे वाह, बेचारा कायोटी। किसके साथ भिड़ गया? उसको ऐसा मार देंगे तो वो लंदन चला जाएगा। अच्छा, अमेरिका से सीधे लंदन। फिर पिट्टा ब्रेड, इसको पीट के बना। पता नहीं, पिट्टा ब्रेड हमारा उड़िया में पिट्टा बोले तो मार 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 के बनाया लगता है। काफी टेम्परेचर डाउन हो रहा है, 7-8 डिग्री। और ये फायर पिट, प्रोपन फायर पिट की वजह से चल रहा है। इधर से थोड़ी इधर चले जाएंगे ना, बहुत ज्यादा ठंडे। थोड़ी सी दूर चले जाएंगे ना इधर से, तो बहुत ज्यादा ठंडे। यस, ये पनीर जबरदस्त लग रहा है। मस्त है। चिल्ली गार्लिक पनीर, आहा। टेम्परेचर डाउन हो रहा है 5-6 डिग्री। मामा सो गई? चलो हम भी सो जाते हैं। अंदर है 19 डिग्री, बाहर है 8 डिग्री। 8 डिग्री। ओके, दिस वर्क्स बेस्ट। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग। 8 o'clock, 8:20 हुआ एक्चुअली। ठंडी हवा शुरू हो गया, लेकिन अच्छा है, तेज़ धूप है आज तो। बारिश कल से शुरू होगा। अभी चाय पानी पियेंगे, चाय नहीं कॉफ़ी बना लेंगे। इजीली बन जाएगा। फिर पैकिंग वैकिंग करेंगे, फिर जाएंगे, इधर से निकलेंगे, कोई जगह पे थोड़ा थोड़ा रुकेंगे, सीधा घर। और क्या, और ये ज़्यादा डिस्टेंस में नहीं है। ये जो जगह है ना, ये हमारे घर से, वेस्ट हॉलीवुड से 50 माइल्स, तो मतलब हाँ यार 75 to 80 किलोमीटर के आसपास है, जो कि 1-1.5 घंटे में पहुंच जाएंगे घर। वो ट्रैफिक के ऊपर डिपेंड करता है। चलो कॉफ़ी पीते हैं, फिर पैकअप करते हैं। आई प्रिपेयर। ज़्यादा हो गया, फुल ग्लास। आयुष्मान को थोड़ा टाइम लगेगा, बहुत ज़्यादा गर्म है। क्या खूबसूरत दिन रहा यार। मीठा ठीक अच्छी? हाँ मीठा? हाँ, मीठा ठीक है, ज़्यादा नहीं है। बहुत ही बेहतरीन दिन नेचर में। जो बोलता ना, सिग्नल कुछ भी नहीं है, लेकिन पूरा कनेक्शन है नेचर के साथ। बहुत ही बेहतरीन।
सुकून भरा पल। बैक टू होम ड्राइव करना शुरू कर दिए और व्यू देखो यार, मेडोज के बीचों बीच बर्फीले पहाड़, वाह बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। बढ़िया रहा हमारा ये वाला कैंपिंग भी। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को भी उतना ही मज़ा आया रहेगा। एकदम डिफरेंट लैंडस्केप था और वेदर भी बहुत सही था, हमने बहुत एंजॉय किया। अभी थोड़ा ब्लॉग तो लेट होगा ऑब्वियसली, लगभग 1 महीना हो जाएगा। आयुष्मान का एग्ज़ाम ख़त्म होने के बाद हम फिर से किधर जाएंगे। तो मिलते हैं फिर से नेक्स्ट ब्लॉग में। टिल देन टेक केयर, बाय बाय। जय जगन्नाथ। जय जगन्नाथ। चलो।